हेलो गाइस, राधे राधे। मैं ब्लॉग तो बनाना चाहती हूँ बट मेरी दुकान पर कोई ना कोई गाइस आता रहता है तो मैं बोलना भूल जाती हूँ और कंफ्यूज हो जाती हूँ कि मुझे बोलना क्या है। तो आप लोग मुझे सपोर्ट करो, मैं आगे ब्लॉग बनाऊंगी और जो दिनचर्या होती है दिन के, जैसे कि आप दिन में क्या क्या करते हो अपने बच्चे के लिए, अपनी फैमिली के लिए, ये सारी चीज़ें हैं मैं आपको ब्लॉग के द्वारा दिखाऊंगी। तो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। राधे राधे।